छोड़ेंगे, रिलैक्स। ओके, क्या नाम है मैम आपका? मंजिता दास। कहाँ से आए हैं? शिलांग मेघालय से आई हूँ। मेघालय से। क्या क्या दिक्कत है आपको? मेरा दिक्कत है, घुटना से दर्द होता है, ओके। कमर में बहुत पेन दर्द। घुटना और कमर में दर्द है। बैठ नहीं पाती हूँ। बैठ नहीं पाते हैं। कितना दिन से है? करीब 2 से 3 साल तक। 3 साल से। तो आप मेघालय में इसका इलाज कराए शिलोंग में? हाँ, करवाए हैं। उससे वहाँ से कोई खास बेनिफिट नहीं हुआ? नहीं हुआ। ओके। गर्दन में भी दर्द रहता है? हाँ, गर्दन में इस पेन होता है। ठीक है। तो फिर यहाँ के बारे में कैसे जानकारी हुआ आपको? यहाँ का बारे में मेरा वीडियो देखे आप ही को। अच्छा। आज आप पहला ट्रीटमेंट है आपका? जी, आज आपका? पहला ट्रीटमेंट ओके, करवाया। ठीक है। आपका पहला ट्रीटमेंट हम लोग शुरू कर रहे हैं। बैठ जाएंगे यहाँ आराम से। ढीला रखेंगे, ढीला, गर्दन एकदम ढीला ढीला। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ढीला ढीला। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक बार और लंबा सांस, छोड़ेंगे। ठीक है, पूरा रिलैक्स रखेंगे, ढीला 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 ढीला। ढीला। आ जाएंगे इस पे, उल्टा होके लेट जाएंगे पेट के बल। ऐसे ना? हाँ, पेट बल के हो जाए, लेट जाएंगे। हाथ पीछे कर लेंगे और नीचे जाएंगे, नीचे नीचे, बस हाथ पीछे। ढीला रखेंगे एकदम, बॉडी ढीला। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ढीला ढीला रखेंगे। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ढीला। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे। ओके। यहाँ दर्द है? हाँ, बस यहाँ यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा है? हाँ, बस ओके। थोड़ा ऊपर। और यहाँ पे है? हाँ। थोड़ा पैर को हटाएंगे। ओके, रिलैक्स रहेंगे। ये इसका शॉर्टनिंग है आपका, लेफ्ट का, और राइट का लेंथनिंग है। ये देखिए, 1/2 इंच का लगभग। हाँ, करवट घूम जाएंगे साइड लाइन में, आगे आएंगे, नीचे नीचे और नीचे जाएंगे, नीचे जाएंगे मैडम, नीचे थोड़ा। हाँ, करवट घूम जाइए, इधर करो। हाँ, बस। हाथ देंगे, इसको पकड़ लेंगे अपने हाथ को। हाँ, बॉडी ढीला रखेंगे, इसको पकड़िए। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, चलिए उधर घूम जाएंगे। आगे आएंगे, आगे आगे, इधर इधर। हाँ, आगे इधर आएंगे, किनारे की तरफ, किनारे। हाँ, इसको मोड़ेंगे, इसको पकड़ लेंगे अपने हाथ को। बॉडी ढीला रखेंगे, लंबा सांस, छोड़ेंगे, सीधा हो जाएंगे, हाथ छोड़ेंगे, सीधा हो जाएंगे। बॉडी ढीला रखेंगे,
ढीला, पूरा बॉडी ढीला रखेंगे, रिलैक्स। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, एक बार और सांस लेंगे, छोड़ेंगे और थोड़ा ऊपर जाएंगे। स्टॉप थोड़ा कीजिए, होल्ड करवाना, ढीला, जोर से पकड़ो, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, ढीला, लंबा सांस, छोड़िए और ऊपर जाइए, थोड़ा ऊपर, हाँ, बस बस बस, ढीला, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ढीला, ढीला, हो गया। किनारे आएंगे और किनारे आइए, इधर इधर, बॉडी एकदम ढीला रखेंगे, रिलैक्स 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 रिलैक्स, ओके, रिलैक्स रखेंगे, रिलैक्स, ओके, ढीला ढीला ढीला, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, यहाँ दिखाएंगे, दोनों इक्वल हो गया। थोड़ा सा नीचे जाएंगे हम, थोड़ा सा नीचे, किनारे आएंगे और किनारे आइए, बस, ये यहाँ रिलैक्स रखेंगे, बॉडी ढीला ढीला, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, किनारे आइए, इधर इधर और आइए और किनारे, ढीला, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बीच में आ जाइए, ढीला, रखिए, गर्दन रखिए, ओके, एकदम ढीला, रिलैक्स रिलैक्स, लंबा सांस, छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, आराम से उठ जाएंगे करवट लेके, ढीला रखिए, ये थोड़ा डाउन है, थोड़ा सा आगे आएंगे, आगे आगे, बस, गर्दन को यहाँ लॉक करेंगे, इसको फंसाएंगे, ग्रिप कीजिए, बॉडी एकदम रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स, लंबा सांस, छोड़ेंगे, ओके, आराम से खड़ा रहेंगे, रिलैक्स रिलैक्स, और आगे, ढीला ढीला, अब दर्द नहीं करेगा, ढीला ढीला, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ओके, अब थोड़ा सा वॉक करके देखेंगे बेड के चारों तरफ, थोड़ा घूम के बताएंगे, घूम के चारों तरफ, ऐसे घूमिए ना, घूम के देखिए, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे घूमना है घूमिए, आइए घूम के, कैसा लग रहा है अभी? थोड़ा भारी भारी सा लग रहा है, हाँ। कमर घुटना कमर और घुटना तो प्रॉब्लम नहीं लग रहा है अभी। नहीं लग रहा है, थोड़ा यहाँ बैठ के दिखाइए, तो नीचे आ जाइए, बैठ, हाँ नीचे बैठिए, नीचे आराम से बैठिए, आराम से बैठिए। कितना दिन हो गया आपको बैठे हुए नीचे? नहीं, बहुत दिन हो गया। इधर इधर घूमिए, इधर घूमिए और इधर आइए, हाथ दीजिए, बैठिए बैठिए, आराम से बैठिए बैठिए, कोई दिक्कत नहीं है, ओके, नहीं बैठ, उठिए उठिए, मतलब आप बैठ ही नहीं रहे हैं कुछ दिन से? ठीक है, बैठ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आज तो आपका पहला सेशन है, ठीक। मैं बैठ नहीं रही हूँ ना।